क्या हुआ? खांसी वाला दवा दीजिए हमको, बहुत खांसी हो रहा है। कितना दिन से खांसी हो रहा 15 दिन से खांसी हो रहा है। ये वाला दवा नहीं चाहिए हमको, हमको बड़का वाला बोतल वाला दवा दीजिए ताकि हमारा खांसी ठीक हो जाए, हम नहा भी ले इसमें। हाँ सारा पूरा शरीर दुख रहा है खांसते खांसते। लीजिए। ये क्या करेंगे हम? इसी में तो सिरप है। इसमें है? हाँ। अरे बाप रे, क्या का दाम हुआ? 200 रुपया। 200 रुपया। अच्छा ठीक है, हम भेज देंगे लड़का का दौरा, ठीक है।